नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। दोस्तों, पिछला वीडियो में हमने एलिस्टा का ये कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग किए थे, क्योंकि मेरा पुराना कीबोर्ड गिरने से ख़राब हो गया था। ये 258 का कीबोर्ड खरीदे थे, लेकिन दोस्तों इसका परफॉर्मेंस बेटर नहीं था। मतलब बटन दबाने में बढ़िया फील नहीं हो रहा था, ईजी टू स्मूथ। तो इसको छोड़ के हमने दूसरा कीबोर्ड को परचेस किया है, और ये है डेल का। देख सकते हैं यहाँ पे डेल का कीबोर्ड है। अभी आपके सामने अनबॉक्सिंग करते हैं और टाइप करके देखते हैं कैसा इसमें अनुभव आता है, तो आपको हम सजेशन करेंगे। इस कीबोर्ड को सजेशन नहीं किए थे, बल्कि जबकि इसका रेट 258 रुपये है, तो रेट में दोनों का कंपैरिजन है। इसका लगभग डबल इसका दाम है, डबल से भी ज़्यादा। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कैसा लगता है। ठीक है, चलिए ठीक। तो चलिए दोस्तों इसको ओपन करते हैं। ठीक है, यहाँ से कैसे ओपन होगा भाई। फ्लिपकार्ट में एक्स्ट्रा कवर देना बंद कर दिया है। क्या लिखता है यहाँ पे? यहाँ पे लिखता है कि हम ग्रीनर प्लेनेट को सपोर्ट करते हैं, इसलिए एक्स्ट्रा प्लास्टिक नहीं देते हैं, जिससे पोल्यूशन कम हो। पहले इसके ऊपर भी कवर देता था। ठीक है, चलिए देखते हैं। डेल का है ये। इसके अंदर एक और कवर दिया है। चलिए ये ओपन हो गया। ये देखिए छोटा सा है, दिखा। अब इसका कैसा अनुभव रहेगा वो टाइपिंग के बाद ही बताएंगे आपको। और ये है इसमें इसका सब लिखा हुआ। रेट 1799 लिखता है, लेकिन रेट आपको बाद में बताएंगे कि कितना ये पड़ा। अप्रैल 2025 में ये बना हुआ है। ठीक है, चलिए अब इसको हम टाइप करके देखते हैं। ठीक है, तो चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो दोस्तों टाइपिंग के लिए हम तैयार हो चुके हैं, देख सकते हैं। कीबोर्ड रख लिए हैं और यहाँ पे 2 मिनट का टाइमर सेट करेंगे। ठीक है, और टाइपिंग स्टार्ट करते हैं। ठीक, आइए देखते हैं। 2 मिनट का टाइमर सेट कर लिए हैं और अब टाइपिंग स्टार्ट करते हैं। ठीक है, चलिए।
कम हो गया टाइपिंग दोस्तों। नेट स्पीड 31 वर्ड पर मिनट आया है और उसमें आ रहा था 26-27 वर्ड पर मिनट, जबकि हमारा 35 के प्लस से रहता था पहले टाइपिंग स्पीड, क्योंकि बहुत दिन से छूट गया था मैं, कीबोर्ड ख़राब होने की वजह से लाए नहीं थे। तो ऐसा है, अनुभव बिल्कुल स्मूथ इसमें लगता है, छोटा सा भी है, कहीं भी इजी टू कैरी हमको लगता है। इसके पहले जो प्रोडक्ट का था बहुत बड़ा था। तो कुल मिला के ये वाला कीबोर्ड हम सजेशन दे सकते हैं आपको, और इसका जो प्राइस पड़ेगा आपको वो पड़ जाएगा 599 रुपया। देख लीजिएगा फ्लिपकार्ट में, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। कोई एफिलिएट लिंक नहीं है, पैसा कमाना नहीं है, लेकिन ये बहुत मस्त कीबोर्ड है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।